अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको हम बता रहे थे कि हम अपना मास्टर केज रेडी कर रहे हैं, तो उसके लिए हम बर्ड्स वगैरह भी ले रहे हैं, ऊपर सारी तैयारी वगैरह भी करवा रहे हैं। तो उसके लिए मैं आपको मास्टर केज के बारे में मैं आपको अपडेट करता हूँ। तो अभी मैं आपको बताने लगा हूँ कि हम बर्ड्स लेने जा रहे हैं। कौन से लेने जा रहे हैं ये उधर जाके आपको हम बताते हैं। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपके पास मोस्ट वीडियोस आती रहें। मेरी बहुत सी वीडियोस अपलोड हो गई हैं जिसमें हम स्टार्टिंग से काम कर रहे हैं मास्टर केज का, और सारा कुछ काम कर रहे हैं। जो बर्ड्स अभी मेरे पीछे आप जो बर्ड्स देख रहे हैं, ये फिंच हम लेके आए थे, ये अल्बाइनो की थी माशाल्लाह, और ये लव बर्ड लेके आए थे। तो मैं आज लेने जा रहा हूँ कौन से, ये आपको मैं जाके बताऊँगा। तो जाली वगैरह ये पकड़ लेते हैं हम और चलते हैं, हम अब लेके आते हैं। धीरे धीरे बालमा ओ हो जरा हल्ले हल्ले चलो मोरे साजना, हम भी पीछे है तुम्हारे, जरा हल्ले हल्ले चलो मोरे साजना, हम भी पीछे है तुम्हारे। अच्छा तो व्यूअर्स फाइनली हम पहुंच गए। हमने जहाँ बर्ड्स वगैरह लेने थे, तो माशाल्लाह आपको जगह दिखाते हैं साइड ग्रीनरी कि हम कहाँ आए हुए हैं। ये एक गाँव है जहाँ पे हम आए हुए हैं, और उनसे जाके वो सामने खड़े हुए हैं जहाँ से हमने लेने हैं। ये भाई ने जाली पकड़ी हुई है मेरे, ये भी शौकीन है, तो भी लेने जा रहे हैं। तो अब आपको बताते हैं कि हम कहाँ से लेने जा रहे हैं। अच्छा तो व्यूअर्स हम फाइनली यहाँ पहुँच गए हैं। सीन कुछ इस तरह का था कि दरवाजे दो ऊपर नीचे लगे हुए थे, तो वो जाली के साथ पकड़ना बड़ा मुश्किल काम था। इन्होंने कहा था कि आप देख सकते हैं कि इन्होंने एक चादर पकड़ी हुई थी, तो वो कह रहे थे कि चादर वगैरह रख लेते हैं आगे, तो क्या नाम लेते हैं, आगे से उसको कवर करके तो सारा कुछ पकड़ लेंगे। लेकिन वो भी ट्राई किया था, लेकिन वो हमारे लिए बड़ा मुश्किल काम हो रहा था। तो इन्होंने कहा कि सरमा साहब आपको अंदर जाना पड़ना है। तो सरमा साहब अंदर गए। फिर जब अंदर गया हूँ तो अंदर जाके देखा कि जगह ही बहुत कम है पकड़ने के लिए। खैर अल्लाह अल्लाह करके पकड़ने शुरू किए, आहिस्ता आहिस्ता करके 1 2 3 4 करके पकड़ते पकड़ते उन्होंने काटा भी हाथ पे, क्योंकि मैंने कोई सेफ्टी ग्लव्स वगैरह नहीं पहने हुए थे, क्योंकि इतना नहीं कि खैर काटते, बस काटते हैं तो वो बर्दाश्त किया। और सीन कुछ इस तरह का था कि हम थोड़े समझ के गए थे, लेकिन उधर जाके देखा तो ज़्यादा हो गया था, जिसकी वजह से जाली में पूरी ना आए, तो वो बड़ा इशू बन गया था कि जाली मैंने पूरी है। खैर अल्लाह अल्लाह करके पूरे किए और इसको अपने घर लेके आए। अब दिखाते हैं आपको आगे हमने क्या किया, जो कि हम ढूंढ रहे थे। हम ले तो आए थे बर्ड्स वगैरह, तो हमें पिंजरा नहीं मिल रहा था, तो इसके लिए फिर हम अपने चाचू के पास गए। तो उन्होंने हमें कहा कि मेरे पास पिंजरा पड़ा हुआ है, तो ये पिंजरा पड़ा हुआ है, तो इसको लेके जाते हैं उधर और बर्ड्स वगैरह छोड़ते हैं ला के। इसने मेरे ख्याल से पहले इसके अंदर कबूतर रखे हुए थे, और बाकी आपको अपडेट करते रहते हैं साथ साथ। कबूतर किसने रखे थे मैं बता देता हूँ, किसने रखे हुए थे कबूतर आपने रखे। अच्छा तो व्यूअर्स हम अपने बर्ड्स वगैरह ले आए आज, जहाँ से हम लेने गए थे, किसी गांव में गए थे, उनके पास पड़े हुए थे। तो खैर जितने के भी लिए हैं वो आप छोड़ें। तो हम बहुत दूर गए हुए थे आज वो बर्ड्स वगैरह लेने। तो आपको आपने पीछे देखा होगा कि गाड़ी पे गए हैं, बहुत अच्छा व्यू था, गाँव था एक अंदर जाके, तो वो उधर जाके पकड़े हैं। वो बड़ा मज़े का काम था जो पकड़े हैं उधर, कोई हाथ में आता था कोई नहीं आता था। खैर वो उधर से सारे पकड़े हैं, उनको घर में ला के शिफ्ट किया। मैं आपको दिखाता हूँ, आप देख रहे हो यहाँ पे फिल वक्त, ये देखें माशाल्लाह, ये लाइट गई है फिल वक्त, ये देखें, ये इनके बॉक्स वगैरह पड़े हुए हैं। ये भी हैं। अच्छा दरवाज़ा खोल के मैं दिखा देता हूँ आपको, सही तरह आइडिया हो जाएगा। इधर से जाली है, ये देखा, वो माशाल्लाह वो भी बैठे हुए हैं इतने सारे, ये भी चिपके हुए हैं।
ये इनका दाना भी मिक्स सीड लेके आया था, वो डाल दिया, पानी भी फ्रेश डाला है। वो दो नीचे बैठे हैं, उनसे उड़ा नहीं जा रहा, वो बहुत थके हुए हैं। इनके अंदर मेरे ख्याल से बच्चे भी हैं, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि वो सारे इसने उठवा दिए थे। कैसे ले जाओ, थक गए हैं मेरे ख्याल से, इतनी दूर से आ गए ना सारे। अच्छा, तो व्यूअर्स आपने देख लिया कि हमने किस तरह आज अपने बर्ड्स लेके आए हैं, कहाँ से लेके आए हैं, पिंजरे ऊपर किस तरह चढ़ाया है, किस लोकेशन पर रखा है। अभी ये लोकेशन एग्जैक्ट तो नहीं है, क्योंकि अभी ऊपर मास्टर के का काम हो रहा है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता सारा कुछ उसको अपडेट कर देंगे। बाकी मैं अभी बर्ड्स इकट्ठे कर रहा हूँ, वो एक दफ़ा ही मास्टर केक में छोड़ेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें, और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। तो अपना व्लॉग आप ख़त्म करते हैं, तो अपना ख्याल रखिएगा। आज के लिए अल्लाह हाफ़िज़।